माय नेम इज मोहित सलूजा फ्रॉम MS क्लासेस। आज मैं आपको कुछ नया टॉपिक या कोई नया लेक्चर नहीं देने वाला हूँ। आज मैं आपको जस्ट इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाला हूँ कि जब हम बर्पिंग करते हैं, बर्पिंग क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या फिजिक्स है, क्या साइंस है। जब भी हम कोई खाना खाते हैं, फूड पार्टिकल्स, एयर पार्टिकल्स, जितने भी लिक्विड है, कोई भी स्टफ हम जब अंदर ले रहे हैं तो ग्रेविटी क्या करती है, एयर और फूड पार्टिकल्स को सेपरेट करती है। तो बिकॉज ऑफ दैट ग्रेविटी एयर एंड फूड पार्टिकल जैसे सेपरेट होगा तो बर्प निकलता है। सो दिस इज द रीजन बिहाइंड दिस। सो आई होप आपको इफेक्ट अच्छा लगा होगा। प्लीज कमेंट एंड लाइक एंड शेयर।